हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आपका सेल्फ प्रिपेयर गुरुजी। और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बियरिंग्स के ऊपर। तो कोई भी अगर इंजन है, गियर बॉक्स है, मशीन है, तो उसमें अगर मूविंग पार्ट्स है तो उसमें बियरिंग्स भी होगा फ्रिक्शन को रिड्यूस करने के लिए। और सपोज अगर एक भी बियरिंग उसमें फेल करता है तो पूरा सिस्टम सीज कर जाता है, कोलैप्स कर जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप पहचान सकें जब भी आप कोई इंजन रिबिल्ड कर रहे हैं, गियर बॉक्स रिबिल्ड कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, तो उसमें कौन सा बियरिंग आपका चलने लायक है, कौन सा डिफेक्टिव है। तो ये आप कैसे पहचानेंगे वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सपोज आपने इंजन रिबिल्ड किया या आपने गियर बॉक्स को रिबिल्ड किया और सब कुछ सही काम कर रहा है और सडनली उसमें से एक बियरिंग खराब हो जाता है, कोलैप्स कर जाता है, तो पूरा सिस्टम को आपको फिर से रीओपन करना पड़ेगा। अभी देखिए, ये जो बियरिंग है ये कंप्लीटली सीज कर गया, ये थोड़ा भी आपका मूव नहीं कर रहा है ये। तो ये तो आप इजीली फाइंड कर लेंगे कि हाँ ये सीज कर गया है, रस्टेड है। आप समझ जाएंगे कि ये डिफेक्टिव बियरिंग है, तो इसको आप चेंज कर देंगे। बट इसके अलावा भी जो स्मूथली रोटेट कर रहा है उसमें भी डिफेक्ट होता है, तो वो आप कैसे पहचानेंगे? तो जो सबसे पहला मेथड है जो कि आप अप्लाई कर सकते हैं वो ये कि आप बियरिंग को रोटेट करके देखिए। इस तरह से देखिए, स्मूथली रोटेट कर रहा है बट बहुत ज़्यादा साउंड क्रिएट कर रहा है। तो ये एक सिम्टम है कि आपका बियरिंग ये सही नहीं है। अभी जो न्यू बियरिंग होता है, जो आपका न्यू बियरिंग है वो स्मूथली रोटेट करता है, इसमें आपको कोई साउंड नहीं मिलेगा। तो एक ये सिम्टम होता है डिफेक्टिव बियरिंग का। उसके बाद दूसरा पॉइंट आप ये देख सकते हैं कि आपके बियरिंग में प्ले कितना है। अगर इसमें बहुत ज़्यादा प्ले है तो आपका बियरिंग डिफेक्टिव है। प्ले आपका न्यू बियरिंग में भी रहता है थोड़ा सा, क्योंकि अगर ये हीट कर रहा है चलते चलते तो ये थोड़ा सा एक्सपैंड करता है, तो थोड़ा सा प्ले आपका न्यू बियरिंग में भी होता है, नहीं तो वो एक्सपैंड करके सीज कर जाएगा। बट अगर एक्सेसिव प्ले है, बहुत ज़्यादा प्ले है, एक्चुअली होता क्या है जब ये बहुत ओल्ड हो जाता है तो इसका इनर रेस, आउटर रेस और बॉल्स वियर कर जाता है। इसके कारण इसमें जो प्ले होता है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, गैप, और ये कभी भी फेल कर सकता है। तो इसे आपको चेंज करना है। उसके बाद जो थर्ड पॉइंट है वो आपको इसके फिजिकल इंस्पेक्शन से पता चलेगा। आपको देखना है कि इसका जो केज है वो सही कंडीशन में है, कोई भी इसमें जो रिवेट पिन है वो बाहर नहीं निकला हुआ है। अगर ये केज डैमेज रहेगा या कहीं से रिवेट निकला रहेगा तो क्या होगा कि ये बाहर आ जाएगा और बॉल्स इधर उधर स्कैटर्ड कर जाएगा, और इसके कारण क्या होता है कि ये रेस से बाहर आ जाता है बॉल, और ये बियरिंग कोलैप्स कर जाता है। तो आपको एक बार देखना है कि ये सही कंडीशन में है कि नहीं। और अगर आपके पास सील्ड बियरिंग है तो आपको देखना है, अगर ये डैमेज है इस तरह से इसका सील, तो क्या होगा कि जितना भी ग्रीस अंदर में है जो इसको लुब्रिकेट करता है वो एक टाइम में बाहर आ जाएगा और वो फेल कर जाएगा। तो आपको इसका भी ध्यान रखना है। तो ये सब पॉइंट आप ध्यान में रख करके एक डिफेक्टिव बियरिंग और एक गुड कंडीशन बियरिंग में डिफरेंशिएट कर सकते हैं। और जब भी आप इस तरह का कोई काम करें तो आप इजीली से चेंज कर सकते हैं अगर डिफेक्टिव बियरिंग है, क्योंकि ये अच्छा नहीं लगता है कि आपने पूरे सिस्टम को फिर से रिबिल्ड किया और उसमें एक बियरिंग डिफेक्टिव था जिसके कारण कि आपका सिस्टम फिर से फेल कर गया। तो इस चीज़ का आप जरूर ध्यान रखिएगा जब भी आप ऐसा कुछ करें। तो आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और बेल आइकॉन भी प्रेस कीजिएगा, क्योंकि कोई भी अगर मैं नया वीडियो बनाता हूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।